स्वागत है सभी का मेरे YouTube चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर अल्पिका बागरी। आज हम चर्चा करें बहुत ही कॉमन समस्या खराटों पे, जिसे हम स्नोरिंग भी कहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी स्नोरिंग क्यों होता है, क्या ऐसा कारण है जिसकी वजह से ये गड़गड़ाहट वाली आवाज़ आती है, क्या क्या कारण हो सकते हैं और क्या क्या इसके सिम्टम्स आते हैं और क्या क्या डिजीज़ एसोसिएटेड हो सकती हैं स्नोरिंग के साथ, और आगे इसका बहुत इफेक्टिव होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को ज़रूर देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ में दबा दीजिए बेल आइकन, ताकि मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी, आप बहुत सारे सभी ने ऑलमोस्ट सभी ने एक्सपीरियंस किया होगा कि एक गड़गड़ाहट वाली साउंड प्रोड्यूस होती है जब हम सो रहे होते हैं, जब हम डीप स्लीप में होते हैं। और ये साउंड यूजुअली हर किसी ने फील करी होगी, या फिर आपको अगले दिन बताया जाता होगा कि आप बहुत तेज़ खराटे लेते हो। कुछ तो ऐसे कारण हैं जो पैथोलॉजी से जुड़े होते हैं, यानी हमारे साथ कुछ हमारी नोज़ में प्रॉब्लम है, या हमें बीपी का इशू है, या हमें कोलेस्ट्रॉल का इशू आ रहा है, या नोज़ में हमारे ब्लॉकेज का दिक्कत है, पॉलिप का दिक्कत है, या हमने अल्कोहल लिया है। तो कुछ भी कारण इसका हो सकता है। तो मैं बताना चाहूँगी कि ये साउंड प्रोड्यूस क्यों होता है। तो जो हमारा रूफ ऑफ द माउथ है, यानी हमारे माउथ का जो ऊपर का हिस्सा है, वहाँ पे हमारा सॉफ्ट पैलेट, टंग और हमारा जो एयरवे पैसेज है, जहाँ से हमारा ट्रैकिया जुड़ जाता है, वहाँ पे जो हमारा जब हम सोते हैं तो हमारी ये मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं। टंग भी हमारी एक तरह की मसल होती है, सॉफ्ट पैलेट भी एक मसल है, कि हमारी बॉडी पूरी रिलैक्स है। तो हमारी ये वाली जो पार्ट है हमारे माउथ का, रूफ ऑफ द माउथ का, तो ये भी रिलैक्स हो जाता है। और ये ही थोड़ा सा रिलैक्स जब होता है तो हमारे एयरवे को थोड़ा सा ऑब्स्ट्रक्ट करने लग जाता है। ऑब्स्ट्रक्ट मतलब वो जगह जो है हमारी सांस की जो नली है उसको हल्का सा प्रेस करने लग जाता है, वहाँ पे नैरोइंग होने लग जाती है, जिसकी वजह से ये गड़गड़ाहट वाली साउंड प्रोड्यूस होने लग जाती है। इसी को ही हम खराटे कहते हैं। जितना ज़्यादा से ज़्यादा ये नैरो होता जाएगा, उतना डीप आपके खराटे आते रहेंगे। ये वाली चीज़ डिपेंड कर जाती है कि आपके एनाटॉमी कैसे, यानी आपका स्ट्रक्चर क्या है, आपके सॉफ्ट पैलेट का, आपके टंग का क्या स्ट्रक्चर है, इस पे भी डिपेंड करेगा। साथ में अगर आपने अल्कोहल कंज्यूम किया है तो आपकी टेंडेंसी खराटे लेने की बढ़ जाएगी। उसके अलावा अगर आपको नेजल ब्लॉकेज है, किसी तरह का पॉलिप का दिक्कत है, डेविएटेड नेजल सेप्टम डीएनएस जिसे हम कहते हैं, उसका अगर दिक्कत है, या फिर आप स्ट्रेट लेटे हुए हैं, आप ओवरवेट हैं और आपको कोई बीपी का दिक्कत है, कोलेस्ट्रॉल रिलेटेड कोई इशू है, तो भी इस तरह की टेंडेंसीज आपकी बढ़ जाती हैं। साथ में ये रिलेट करता है ऑब्स्ट्रक्टेड स्लीप एपनिया से, यानी एक दिक्कत होती है ओएसए जिसे हम कहते हैं, उससे भी हम इसे रिलेट करके देखते हैं। अगर पेशेंट को सिम्टम्स आ रहे हैं, लाइक अगर पेशेंट अर्ली जब मॉर्निंग में उठ रहा है और आपने एक्सपीरियंस किया हो कि वो बहुत ज़्यादा खराटे लेता है, तो आप ये भी देख सकते हैं कि अगर उसको सांस लेने में कोई तकलीफ तो नहीं आ रही थी वाइल स्लीपिंग, यानी जिसे हम स्लीप एपनिया कहते हैं। जैसे सांस लिया, फिर एकदम से सांस पेशेंट की रुक गई, गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ आई, उसके बाद वापस से पेशेंट खराटे लेने लग गया, यानी सांस लिया, रुकावट आई, फिर सांस लिया। इस तरह की दिक्कत को हम स्लीप एपनिया कहते हैं, यानी सोते सोते सांस का रुकावट आना। तो ऑब्स्ट्रक्टेड स्लीप एपनिया के अंदर और भी सिम्टम्स आते हैं, लाइक अर्ली मॉर्निंग जब पेशेंट उठेगा तो उसको हेडेक का दिक्कत रहेगा, अटेंशन नहीं दे पाएगा वो किसी चीज़ में, और बहुत ज़्यादा वीकनेस बनी रहेगी थ्रू आउट डे। उसके अलावा ब्लड प्रेशर का भी दिक्कत रह सकता है। हो सकता है पेशेंट बहुत ज़्यादा ओबीज़ हो, यानी ओवरवेट हो। और साथ में देखा जाएगा अगर पेशेंट को कोई एलर्जीज़ का दिक्कत है, या नोज़ में किसी तरह का ब्लॉकेज का दिक्कत है, और जो बच्चे हैं उनके केस में देखा जाएगा उनको टॉन्सिलाइटिस का दिक्कत हो सकता है, या किसी तरह की वो मेडिसिन पे चल रहे हैं, या पेशेंट अगर प्रॉपरली स्लीप नहीं ले पा रहा, डिस्टर्ब उसकी स्लीप रहती है और आलस थ्रू आउट डे बना रहता है, इसको हम ऑब्स्ट्रक्टेड स्लीप एपनिया के सिम्टम्स के में रखते हैं। ज़रूरी नहीं है जो सब खराटे लेते हो उनको ये चीज़ की दिक्कत हो। कुछ लोगों को जो दिक्कत होता है वो हो सकता है कि उनको नेजल ब्लॉकेज, पॉलिप का दिक्कत आ रहा, उसकी वजह से दिक्कत आ रहा, टॉन्सिल्स का दिक्कत आ रहा, उसकी वजह से दिक्कत हो। किसी की टंग जो है वो फ्लैबी होती है, वो भी कई बार दिक्कत करती है। उसके अलावा जो लोग अल्कोहल का इंटेक करते हैं उनमें भी टेंडेंसी बढ़ी रहती है, या जिनका पोस्चर अगर वो सोते समय स्ट्रेट लेटते हैं तो भी उनको खराटों का दिक्कत ज़्यादा आता है। तो हम हर खराटे लेने वाले के पीछे ये नहीं देखेंगे कि उसका ऑब्स्ट्रक्टेड स्लीप एपनिया का ही दिक्कत है। वो एज पार्टनर या एज साथ में सोने वाला जो फैमिली मेम्बर होता है वो देख सकता है कि अगर कोई सिम्टम इस तरह के आ रहे हैं तो हम रूल आउट कर सकते हैं कि ऑब्स्ट्रक्टेड स्लीप एपनिया हो सकता है, नहीं तो हम इसको सिंपल स्नोरिंग के अंडर रखेंगे, सिंपल सिम्टम के अंडर रखेंगे। साथ में देखा जाएगा कि अगर पेशेंट ओबीज़ है तो हम उसे एडवाइस करेंगे अपना वेट रिडक्शन थोड़ा वो स्टार्ट करें, अल्कोहल का इंटेक कम करें, सोने से जस्ट पहले अल्कोहल का जो इंटेक करता है उसमें भी क्योंकि टेंडेंसी ज़्यादा रहती है। उसके अलावा जो भी अगर
कोई कॉज अगर हमारा आ रहा है नेजल ऑब्स्ट्रक्शन रिलेटेड, लाइक पॉलिप का दिक्कत आ रहा है तो हम पॉलिप को क्योर करने का कोशिश करेंगे। डीएनएस का दिक्कत है तो उसके लिए हम ट्रीटमेंट देंगे। तो जो भी कारण होगा तो पेशेंट से डिस्कस करके वो कारण रूल आउट किया जाएगा, जिसके हिसाब से उनका ट्रीटमेंट आगे दिया जाएगा। तो ये खराटों की जो दिक्कत है ये बहुत ही कॉमन समस्या है। ख़ास तौर पे जो पार्टनर होता है उसको ज़्यादा ट्रबलसम होता है, क्योंकि जो खराटे ले रहा होता है उसको इतना पता ही नहीं रहता कि वो खराटे ले रहे हैं। वो यूजुअली डिनाई करते हैं कि नहीं हमें इस तरह की कोई दिक्कत नहीं है, हमें नहीं पता चलता कि हम खराटे ले रहे हैं या नहीं। तो ये जो दिक्कत आ जाता है ये पार्टनर के लिए उनकी स्लीप में थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, वो अपनी प्रॉपर स्लीप नहीं ले पाते। तो आज मैं आपको बताना चाहूँगी एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन जिसे आप ले सकते हैं और अपनी खराटों की दिक्कत में आराम पा सकते हैं। सबसे पहली जो मेडिसिन आएगी वो है ओपियम 200। ओपियम 200 बहुत अच्छा काम करती है अगर इस तरह के सिम्टम्स आ रहे हों, जहाँ पे खराटे बहुत ज़्यादा लाउड हो और साथ में थोड़ा थोड़ा ब्रीदिंग ट्रबल्स भी रहता हो। ओपियम का डोज आपने 200 पोटेंसी में लेना है। ओपियम का आपने डोजेस जो लेना है वो आप वीक में 3 टाइम्स ले लीजिए। आप बिफोर गोइंग टू बेड उसे लीजिए, डायरेक्टली ऑन टंग आपने 4 से 5 बूंद डाल लेना है, एक दिन छोड़ के एक दिन। इसको आप कुछ दिन कंटिन्यू कीजिए, कुछ वीक्स कंटिन्यू कीजिए, आपको चेंज आएगा। साथ के साथ जो आपने एक मेडिसिन चलानी है वो है एलन का स्नोरिड ड्रॉप्स। एलन के स्नोरिड ड्रॉप्स के बहुत अच्छे रिजल्ट्स मुझे अपने पेशेंट्स पे मिले। मैं बहुत सालों से इस मेडिसिन को यूज़ कर रही हूँ। इसका जो डोज, इसमें बहुत अच्छा कंपोजिशन है। आर्सेनिक एल्बम का, बेलाडोना इसके अंदर है, इग्नीशिया इसके अंदर है, ड्रोसेरा इसके अंदर है, और हिस्टामिन है, ट्यूक्रियम मेरम वेरम है, लेमना माइनर है। तो जो भी अगर आपका अगर सिम्टम नेजल ब्लॉकेज की तरफ से आ रहा है या एलर्जीज़ की वजह से आ रहा है तो उनको भी ये कवर कर लेगा, और टेंडेंसी जो है आपकी स्नोरिंग की उसे कंट्रोल करेगा। तो इसका जो डोजेस लेना है ये आपने पीना है, इसे नोज़ में आपने डालना नहीं है। इसने आपने अपने 1/4 कप पानी के अंदर इसका 15 ड्रॉप डालना है और इसे आपने सोते टाइम लेना है। अगर दिक्कत ज़्यादा है तो इसको आप पहले एक डोज शाम को ले लीजिए और फिर रात में फिर से रिपीट कर लीजिए। बिफोर गोइंग टू बेड आपने इसको ज़रूर लेना है, इसका 15 ड्रॉप। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसे आप लगातार 3 से 4 महीने लीजिए, आपको बहुत अच्छा आराम आएगा और ये बहुत इफेक्टिव आपको रिजल्ट देगी। आशा करती हूँ आप सभी को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू सो मच। नमस्ते।